और कुछ मटेरियल बनाना है, जैसे इनर्ट एटमॉस्फेयर में बनाना है, हाँ। या रिड्यूसिंग, जैसे वहाँ पे रिड्यूसिंग एजेंट यूज़ करते हैं ना, वैसे यहाँ रिड्यूसिंग गैस पच करके भी जो है आप चाहते हो कि कुछ रिड्यूस करके आप चीज़ें बना लो, ठीक है। जैसे कॉपर का ऑक्साइड बना लिया है, अब कॉपर ऑक्साइड से कॉपर मेटल बनाना है, ठीक है। तो ऑक्साइड बनाने के लिए ऑक्सीडेशन कराते हो, तो रिडक्शन कराना है, तो रिडक्शन कराना है तो आप S2 गैस पच कर दोगे, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह है, तो S2 को पच कर दोगे, S2 मॉइस्चर के फॉर्म में निकल जाएगा, कॉपर मेटल बन जाएगा। तो इस तरीके से हाइड्रोजन वगैरह भी पच करा सकते हो, नाइट्रोजन भी करा सकते हो। पर्जिंग कंडीशंस में आप अलग अलग मटेरियल बना सकते हो। नॉन ऑक्साइड मटेरियल्स बनाना है तो आपको एक ऐसा इन्वायरमेंट चाहिए जहाँ पे ऑक्सीजन ना हो, तो वो क्या है, गैस पच करके आप करा लोगे या वैक्यूम में करो आप, ठीक है। तो अभी तक आ जाइए जी, हमें अभी इधर वाला हो गया पार्टी बनता है साइड में वेपर डाले। यहाँ पे अगर हम वाटर मॉलिक्यूल या वाटर बबलर के थ्रू या मॉइस्चर के थ्रू हम पर्जिंग मॉइस्चर के कराएंगे, जो भी हीट करती है सर उसका पर्जिंग कराएंगे तो क्या करेगा, 1050 डिग्री सेल्सियस पे वो वेपर से ये करके ऑक्साइड फॉर्म कर देगा। जैसे वो भी ऑक्साइड फर्नेस भी ऐसे ही लगभग होता है, लेकिन थोड़ा उसमें सिस्टम कुछ ऐसे होते हैं मटेरियल जो जैसे